तो दोस्तों यह फैमिली वाले एक चैलेंज करते हैं कि जो भी इन बॉक्सों को पार कर जाएगा उसको लास्ट में 3 आईफोन दिए जाएंगे। तो ये सारे के सारे लोग इस गेम में पार्टिसिपेट करते हैं और एक एक करके सभी प्रयास कर रहे थे। तो सबसे पहले तो इनमें 2 लड़के हार जाते हैं और अब बारी है इस लड़की की। तो ये लड़की भी चौथे बॉक्स पर आकर गिर जाती है। वैसे दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि इन आईफोनों को कौन जीत कर जाएगा? वो जानने से पहले अगर आप लोग हमारे इंडियन आर्मी के जवानों को दिल से रिस्पेक्ट करते हो तो हर एक बंदा इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। और कमेंट बॉक्स में आप लोग बताओ इन दोनों में से आप किसको पसंद करते हो। तो दोस्तों आप लोग देख ही सकते हो और लास्ट में यह लड़का सारे बॉक्सों को पार कर आखिर में तीनों आईफोन जीत ही जाता है।